मैं कूलेंट हूँ, हर 20,000 किलोमीटर में मुझे बदलना जरूरी है, समझे? मैं इंजन को ओवरहीट होने से बचाता हूँ, मेरे बिना ये गर्मी सब कुछ बर्बाद कर देगी। मैं ऑयल फिल्टर हूँ, मुझे हर 10,000 किलोमीटर पे चेंज करवाना जरूरी है, नहीं तो इंजन जल्दी खराब होगा और गाड़ी स्लो पड़ जाएगी। मैं फ्यूल फिल्टर हूँ, 20 से 40,000 किलोमीटर के अंदर मुझे बदलना जरूरी है, समझे? मैं ही हूँ जो गंदगी को इंजन तक पहुँचने से रोकता है। मैं एयर फिल्टर हूँ, मुझे हर 20,000 किलोमीटर पर बदलवाएं, वरना मैं इंजन ठीक से साफ हवा नहीं दे पाऊंगा। प्लीज मुझ पे भी ध्यान दो। मैं स्पार्क प्लग हूँ, मुझे हर 80,000 किलोमीटर पर बदलवा लिया करें, नहीं तो गाड़ी की पावर कम हो जाएगी और फ्यूल भी ज्यादा जलेगा।